बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। वेलकम बैक टू माय चैनल इकरा इन दी किचन। कैसे हैं आप सब? ठीक हैं? उम्मीद करती हूँ आप सब ठीक होंगे। तो आज मैं बना रही हूँ 8 तरह के पराठे। तो वैसे तो आपने अपने घर में हर किस्म के पराठे बनाते होंगे, लेकिन आज मैं आपको 8 तरह के पराठे बना के दिखाऊंगी। तो आज मैं बनाऊंगी 8 तरह के पराठे। वैसे तो बहुत ही मुख्तलिफ़ किस्म के पराठे बनते हैं, लच्छा पराठा, रोल पराठा, हर किस्म के पराठे बनते हैं। बहुत से पराठे बनाने के बहुत से टाइप्स हैं। तो चलें अब शुरू करते हैं। तो मैंने आटा लिया है, जिसे हम आम घर में आटा गूंथते हैं ना, बिल्कुल इसी तरह से मैंने इसे गूंथ लिया। और ये थोड़ा सा खुश्क आटा और ये घी लिया। ठीक, तो अब बनाते हैं पराठे। तो सबसे पहले मैं पेड़े बना लूँगी। तो सबसे पहले हम इस तरह, आ रहा है नज़र आपको? ठीक हो गया। ये देखें, पेड़े हम इस तरह से करके बना लेंगे। ये देखें, इतना इतना। ठीक, आप चाहें तो ज़्यादा ले सकते हैं, बड़ा कर सकते हैं, जैसे आपको चाहे। ठीक, मैं पेड़े बना लेती हूँ पहले। तो मैं पेड़े बना के रखती जाती हूँ। मैंने पेड़े बना लिए हैं, अब मैं इनको साइड पे कर दूंगी। तब मैं एक पेड़ा लूंगी। ये देखिए, आराम आराम से। ये देखिए, आप इस तरह भी कर सकते हैं और इस तरह भी कर सकते हैं। ठीक है, इस तरह से ऐसे, या फिर हाथ से कर लें, जैसे आपको आसानी लगे आप उस तरह से कर सकते हैं। ये देखिए, इसकी मैं एक बड़ी सी रोटी बना लूंगी। इसकी मैं एक बड़ी सी रोटी बना लेती हूँ। ठीक, ये हो गया। तो अब मैं इस पे थोड़ा सा हाथ की मदद से ही घी लगाऊंगी। हाथ से इस तरह से सारी पे घी लगा के, आप घी लगाएं या ऑयल लगाएं, आप कुछ भी लगा सकते हैं, लेकिन घी मैंने इसलिए लिए क्योंकि घी के पराठे बहुत मज़े के बनते हैं। ठीक, तो ये देखिए, नज़र आ रहा है आपको? एक रोटी को उठाऊंगी, इस तरह से करूंगी, फिर इस तरह से ये उठा के, ये देखिए, आराम से इस तरह से, जैसे हम बचपन में बनाते थे ना पंखा, स्कूल में अक्सर बनाते थे पंखा, जैसे कागज़ का पंखा बनता है, इस तरह इसको बना के, तो इसी तरह से इसको रोल कर लेना। ठीक, तो ये देखें, एक बन गया। अब मैं इसको प्लेट में रख देती हूँ। ये देखिए, अब इस पे भी मैं घी लगाऊंगी। थोड़ा थोड़ा सा लगाना, ज़्यादा नहीं लगाना। ठीक, ये, और मैं आटा थोड़ा सा डस्ट कर लेंगे इसमें। ये हो गया। तो अब इसको यहाँ से दरमियान से थोड़ा सा कट लगाऊंगी। देखें, मैंने इतना कट लगाया। ठीक, ये देखें, गोल है। एक तरफ से मैंने एक हाथ पे रखी, दूसरी तरफ से इस तरह किया, और इस तरफ से उठा के, ये देखें, समोसे की तरह। ठीक, ये देखें, तो ये मैं इधर ऐसे चिपका दूंगी। तो ये देखें, ये आटा, एक और पराठा बन गया। ठीक, ये देखें। अब आप इस तरफ से भी देख लें और इस तरफ से भी, कितना सही हो गया। तो इसको भी मैं प्लेट में रख दूंगी। दोस्तों, हम ये, आप कटर लें, कटर नहीं है आपके पास तो आप छुरी भी ले सकते हैं, इस तरह से। ठीक है, बड़े बड़े थोड़े दूर करके
टक लगाना है। ये देखिए, ये हो गया। ठीक, आप इस तरह से भी रोल कर सकते हैं, हाथ से भी इस तरह करके। ठीक, इस तरह भी थोड़ा सा आप कर सकते हैं। तो इस तरह से ये देखें, इस तरह से रोल करके थोड़ा सा दबाना है हाथ से, तो ये गोल बन जाएगी। ये देखें। ठीक, तो हम इसको रोल करेंगे। ये देखें, सिंपली रोल करना और कुछ नहीं करना। ठीक, चाहे तो आप इस तरह से कर लें, ये थोड़ी सी खुल जाएगी। इस तरह से करके हाथ से भी कर लें। ये देखें, तो ये देखें मैंने 4 बना लिए हैं। अब मैं बाकी बनाते हैं। इसको आराम से इस तरह उठाना है, उठा के तो इस तरह से, ये देखें, इस तरह से करके बस सिंपली देखिए इसके लेयर बन जाएंगे ना कितने सिंपली। ये मैंने इसको बड़ी रोटी बनाई थी, फिर आराम से उठाया, उठा के तो बिल्कुल इस तरह से मैंने देखें, तो इस तरह करके अब थोड़ा थोड़ा हाथ से खींचते जाए, लंबा हो जाएगी, लंबी हो जाएगी, तो इस तरह से रोल करते हैं। ये देखें, ये बन गए। ठीक, इसको भी मैं रख देती हूँ साइड पे। तो देखें, इस पर मैंने घी भी लगा लिया और मैं आटा भी डस्ट कर लिया, और अब मैं इसकी बारीक बारीक लेयर्स काटूंगी। चाहे सीधी हो उल्टी हो, इसका कोई नहीं है, जैसी मर्जी है, लेकिन बारीक बारीक होनी चाहिए, इतनी मोटी भी नहीं और इतनी बारीक भी नहीं। तो ये देखें, इसको मैंने कर लिया। अब इस तरफ से उठाऊंगी, इस तरह से आराम आराम से, ये देखें रोल करती जाऊंगी। ठीक हो गया। ये देखें, इस तरह से आराम आराम से रोल करके अब इसको आराम आराम से हाथ की मदद से थोड़ा लंबी कर लूँगी। ये देखें, इस तरह से करके, तो फिर चाहे आप हाथ पे कर लें, चाहे आप ज़मीन पे कर लें। तो ये देखें, ये देखिए, ये भी बन गई। तो हमारा लास्ट है पराठा। मैंने इसमें घी भी लगा लिया और मैंने आटा भी डस्ट कर लिया। ठीक, और अब मैं देखें कटर से दरमियान से काटूंगी, काट दिया। अब मैं इसको रोल करूंगी, चाहे इस तरफ को कर लें। ये देखें, आराम आराम से इसको रोल कर लेना। इस तरह से, ठीक, रोल करके ये देखें, यहाँ से खोल के इसको ये अगर नहीं चिपक रहा तो ऑयल से चिपका लें। तो ये देखिए मैंने बना ली, मैंने 8 पेड़े बनाए हैं, पराठे बनाए हैं। तो आप भी बनाना और मुझे ज़रूर बताना कैसे बने हैं। जैसे मैंने बनाए ऐसे ही बनाएंगे तो बहुत अच्छे, बहुत मज़े के बनेंगे और बहुत क्रिस्पी भी बनेंगे, क्योंकि बीच में मैंने घी लगाया ना, तो उससे बहुत क्रिस्पी और बहुत मज़े के बनेंगे। और अगर तो आपको मेरी वीडियो पसंद आती है, अपने दोस्तों से शेयर करना, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना और इस वीडियो को लाइक कर देना, और मेरी बाकी वीडियोस को भी लाइक कर दिया करें और अपने दोस्तों से शेयर किया करें। और बस मुझे अपनी दुआ में याद रखना। शुक्रिया, अल्लाह हाफिज़।
अगर तो आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, ये लाल बटन को दबा के सब्सक्राइब कर दें और घंटी के बटन को दबाना मत भूलिएगा। इससे मेरी हर आने वाली नई वीडियो आप तक पहुंच जाएगी और ये बिल्कुल फ्री है।